चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप ये फ़ोटो देख रहे हैं, इस वीडियो पे आप लोगों ने बहुत सारा कमेंट किया था कि मैम दूध को बनाता हूं तो दूध फट जाता है। तो इस सवाल का जवाब मैं वीडियो बना करके दे रही हूं आपको। तो चलिए, मैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी दूध को आप किस तरीके से बनाएंगे तो आपका दूध नहीं फटेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे पैन में मैंने डाला दूध 1 गिलास। ये देखिए, मैं दोबारा से बना करके दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं इस वीडियो में गिलास भी दूसरा है मेरा। तो इसमें आप दूध डालिए। अब इस दूध में आप कुछ ना डालें, इस दूध को आप क्या करें, उबाल आने दें। मैंने कमेंट में भी जवाब दिया था, शायद आप लोगों ने देखा नहीं है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं डायरेक्ट आपको वीडियो बना करके दे दूंगी तो आप खुद ही समझ जाएंगे। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा तो आपकी ये समस्या का सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ को दूध में एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, दूध में एक उबाल आ चुका है, दूध खोलने लगा है। अब इस दूध में हमें प्रोसेस करना है, क्या, गुड़ डालना है। यानी कि खोलते हुए दूध में आप गुड़ डालें। अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है कि आप गुड़ लेके आए तो वो हो सकता है मिलावट का हो, इस चक्कर दूध फट जाता हो, पता नहीं मुझे, लेकिन मैं डायरेक्ट आपको बना करके दिखा रही हूँ। आप इस तरीके से खोलते हुए दूध में गुड़ डाल दें और इसके बाद में आप दूध को चला दें स्पून की मदद से। दूध बिल्कुल नहीं फटेगा। ये हो गया प्रोसेस। अच्छा, इसमें एक चीज़ और करिए, अगर आपका दूध फट रहा, मार्केट मतलब गुड़ लेके आए, शायद मिलावट है उसमें, तो आप क्या करें, गुड़ को थोड़ा डालें। जितनी क्वांटिटी मैंने उस वीडियो में बताई थी उससे थोड़ा कम कर दें आप, तो हो सकता है उससे ना फटे दूध। कभी कभी ऐसा होता है कि गुड़ मिलावट का आ जाता है, तो आप देख सकते हैं मैंने गुड़ डाला है और उसको मैं बराबर चला रही हूँ। आप इसको बराबर चला दीजिए, यानी कि गुड़ के घुलने तक आप दूध को चला दीजिए स्पून से, तो दूध बिल्कुल नहीं फटेगा इस तरीके से। अभी आप देख सकते हैं इस दूध में उबाल आ गया है और मैंने इसमें अभी गुड़ डाला है। अब मैं आपको दिखा रही हूँ, आप लोग कमेंट करते थे कि अदरक डालने से भी दूध फट रहा है। अब इसमें हम डालेंगे अदरक, यानी कि उबाल आने के बाद ही आप प्रोसेस करें, गुड़ डाल दें, अदरक डाल दें। तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको दिखा दूंगी कि मैंने गुड़ डाला है तो दूध कहीं फटा है। आप देखिए, डायरेक्ट देखिए आप, मैं बिल्कुल वीडियो को स्किप नहीं कर रही हूँ, आप खुद देखिए, बिल्कुल नहीं फटा है दूध। अब इसमें मैं डालूंगी अदरक। अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है और आप चाहे तो कूट करके डाल दें और फिर थोड़ा सा चला दें। तो ये देखिए, आप अगर इस प्रोसेस को करेंगे तो दूध बिल्कुल नहीं फटेगा। और अगर फिर भी आपका दूध फटे तो आप बस गुड़ की क्वांटिटी कम कर देना, और जो ये मैंने अदरक बताया है कद्दूकस करके डालेंगे तो आप उबलने पर डालें, उबाल आने के बाद ही डालें तो दूध बिल्कुल नहीं फटेगा, गारंटी पूर्वक। तो चलिए, अब इसमें मैं डाल दूंगी थोड़ी सी चुटकी भर हल्दी। तो दोस्तों, अगर आप इस तरीके से भी दूध बना करके पी लें, अगर आप नियमित पी लें रोज़, यानी सर्दियों का मौसम चल रहा है तो सर्दियों के मौसम में अगर आप रोज़ दूध इस तरीके से बना करके पी लें, गुड़ और अदरक डाल करके, दोस्तों आपको जुकाम होने का सवाल ही पैदा नहीं है, आपको बुखार आने का सवाल ही पैदा नहीं है। चाहे पूरी सर्दियां निकल जाएं, अगर रोज़ रात को खाने के बाद में सोने से पहले अगर आप इस तरीके से दूध बना करके पी रहे हैं, बस इतना ही सामान डालने के बाद में, यानी कि अदरक, गुड़ और दूध, इतना ही करके अगर आप रोज़ पी रहे हैं, या आपके घर में छोटे बच्चे उनको भी पिला दें, छोटे बच्चे से मतलब 11-12 साल के बच्चे, 10 साल के बच्चे, उनको भी पिला दें आप, नो प्रॉब्लम, सवाल ही पैदा नहीं है कि खांसी जुकाम बिल्कुल हो भी पाए। तो इस नुस्खे को अगर आप ट्राई कर लेंगे तो दोस्तों सर्दी जुकाम बुखार से बचे रहेंगे, खांसी का तो सवाल ही पैदा नहीं है, जुकाम का भी सवाल पैदा ही नहीं है। तो आप देख सकते हैं, दूध मैं आपको बार बार दिखा रही हूँ, बिल्कुल वीडियो मैंने स्किप नहीं किया है। आप देखिए, दूध बिल्कुल नहीं फटा है। आप लोग कमेंट तो कर देते हैं कि वीडियो बहुत लंबी है मैम, वीडियो बहुत लंबी है, पर मैं दोस्तों आपको रियल में दिखाने की कोशिश करती हूँ कि वीडियो इस तरीके जैसे मैंने बनाया है बिल्कुल वही आपको दिखाती हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं कुछ छिपा रही हूँ या कुछ, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, इसीलिए वीडियो समझाने में लंबी हो जाती है मेरी। लेकिन ये है ना कि किसी को नुकसान ना करे कोई चीज़, बस ये है। तो आप देखिए, यहाँ पे मैंने दूध को छान लिया है और इसको अगर आप गुनगुना गुनगुना पी लें रात में सोने से पहले पूरी सर्दियों भर, दोस्तों मैं फिर बोलूँगी, सर्दी जुकाम बुखार खांसी आपसे कोसों दूर रहेगी, सवाल ही पैदा नहीं है आप बीमार पड़ जाएं। तो
ये देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ। अब मैं इसलिए चम्मच चला के दिखा रही हूँ कि दूध फटा नहीं है। आप देखिए मैं हाथ पे भी डालकर दिखा रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल दूध नहीं फटा है। अगर आप इस प्रोसेस से बनाएंगे तो मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है, तो उस जो मैंने काढ़ा बताया था वो भी काढ़ा, उस काढ़ा में भी इसी तरीके से आप गुड़ डाल दीजिए। तो चलिए वीडियो पसंद आया हो और आपके सवाल का जवाब मिल गया हो तो मुझे इस वीडियो को लाइक कर देना और मुझे कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मुझे वीडियो साथ, तब तक के लिए नमस्कार।